अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है हमज़ा और मैं एक पीफॉल ब्रीडर और फेंसियर हूँ। मुझे बचपन से ही घर में मोर पालने का शौक़ था। 2006 में जब मैं बहुत छोटा था मैंने पहला पेड़ लिया मोर का और उसके बाद बस चलता रहा सारा सीक्वेंस और तकरीबन पिछले 6 साल से मैं इस शौक़ को एज़ अ बिज़नेस रन कर रहा हूँ। मेरा ये मानना है कि जब तक आप कॉम्पिटिशन में नहीं आते तो आप इस फ़ील्ड में तरक्की नहीं कर सकते और कॉम्पिटिशन में आप उस वक़्त आते हैं जब आप दूसरे लोगों के बर्ड्स देखते हैं। जब आप दूसरे लोगों के बर्ड्स देखेंगे तो फिर आप अपनों को कंपेयर करेंगे कि मेरे पास क्या है, उसके पास क्या है। और इस तरह से क्वालिटी का पता चलता है, वरना तो फिर आप सारी उम्र मेरी तरह अपने ही बर्ड्स को जो है वो बेस्ट क्वालिटी का समझते रहेंगे। तो इसी काविश के सिलसिले में एक्ज़ोटिक बर्ड्स एसोसिएशन ने एक्सपो सेंटर लाहौर में एक बर्ड्स कॉम्पिटिशन और शो अरेंज किया है, जिसमें लोग अपने पेट बर्ड्स लेकर आ रहे हैं, जिनमें असील, शामूस और चिकन की मुख्तलिफ ब्रीड्स हैं। और मैं ला रहा हूँ अपना टेम मोर। आप ना सिर्फ मोर को करीब से देख सकेंगे बल्कि इसके मैग्निफिसेंट शाइनी फीदर्स को टच भी कर सकेंगे और ये जान सकेंगे कि आप किस तरह मोर को आसानी से घर में पाल सकते हैं, इस तरह से टेम कर सकते हैं। साथ ही साथ जो इंटरेस्टेड लोग होंगे उनके साथ मोर की जेनेटिक्स और म्यूटेशंस भी डिस्कस की जाएंगी, जिसके अंदर बताया जाएगा कि मोर की कितनी स्पीशीज़ हैं, कितनी म्यूटेशंस हैं और किस तरह से सिलेक्टिव ब्रीडिंग के थ्रू आप अपने डिज़ायर्ड रिजल्ट्स ले सकते हैं।